हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग जा रहे हैं शिवखोला और आज संडे राइड हम लोग का हो रहा है। और हम लोग आज अभी हम लोग देख सकते हो सालबाड़ी का इधर है। अभी हम लोग यहाँ से फ्यूल अप कर चुके हैं। अभी यहाँ से हम लोग निकल चुके हैं। अभी देखते हैं एकदम शिवखोला के वहाँ पे जाके आपको व्यू दिखाएंगे, भाई वहाँ का व्यू। और देख सकते हो ओ भाई रास्ता का व्यू चेक करो गाइस।